अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हाफिज़ मुशर्रफ ज़ुल्फ़कार। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं, साइंस की एक तहकीक मैंने पढ़ी है कि इंसान को छींक क्यों आती है और क्या वजह है छींक आने की, और क्या इसमें हिकमतें हैं कि छींक आने से इंसान को क्या बेनिफिट मिलता है। तो जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और साथ लगा घंटी के बटन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके। आज बताने जा रहा हूं, साइंसी तहकीक के मुताबिक इंसान को छींक क्यों आती है। मेरे भाइयों, मैंने जो पढ़ा है उसमें ये लिखा था कि इंसान के दिमाग की रगें जब उनमें जब हवा चली जाती है, इंसान की दिमाग की रगों में जब हवा चली जाती है तो वो हवा छींक के ज़रिए बाहर निकलती है। इंसान के दिमाग की रगों में जब हवा जाती है वो छींक के ज़रिए बाहर निकल आती है। मेरे भाइयों, वो छींक आना इंसान के लिए बहुत ही बेहतर है, और साइंसी तहकीक के मुताबिक छींक आने की वजह से इंसान अटैक नहीं होता, बंदे को फालज नहीं होता। अगर ये छींक रुक जाए तो इंसान को फालज का ख़तरा होता है। साइंसी तहकीक के मुताबिक अगर छींक इंसान की रुक जाए तो इंसान को फालज होने का ख़तरा होता है। मेरे भाइयों, इससे ये भी पता चलता है कि छींक आना एक अल्लाह की तरफ से नेमत है। और जो ये बातें करते हैं जी वो छींक आई, किसी ने मुझे याद किया, ये तो बस एक बातें बनी हुई हैं मेरे भाइयों। जो साइंसी एक तहकीक है उसके मुताबिक ये है कि जब इंसान के दिमाग की रगों में वो हवा रुक जाती है तो छींक के ज़रिए बाहर निकल आती है। और इंसान अल्लाह की ये एक नेमत है छींक आना। अगर छींक आना रुक जाए तो इससे फालिज का भी ख़तरा होता है। ये वीडियो तमाम दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, और अगर पसंद आए तो लाइक भी कीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।